आदर्श नगर रेलवे ट्रैक पर अज्ञात युवक का कटा मिला शव, पुलिस जुटी शिनाख्त में। शव को रखवाया मोर्चरी में। आज आदर्श नगर रेलवे ट्रैक पर एक अज्ञात युवक का शव कटा हुआ मिला। प्रथम दृष्टया पुलिस का कहना है कि युवक ट्रेन की चपेट में आने की वजह से कट चुका है, जिसके शव को कब्जे में लेकर मोर्चरी में रखवाया गया है। पुलिस का कहना है कि युवक की उम्र करीब 40 के लगभग है। फिलहाल युवक के पास से किसी प्रकार की कोई पहचान बरामद नहीं हुई है, फिर भी पुलिस शव की शिनाख्त में जुटी है। फिलहाल पुलिस ने शव को मोर्चरी में रखवा दिया है, जहां से युवक का पोस्टमार्टम करवाया जाएगा। पुलिस को शव के पास कोई सुसाइड नोट बरामद नहीं हुआ है। जी सर, क्या सूचना मिली थी और क्या? आदर्श नगर रेलवे स्टेशन एएसएम ने सूचना दी कि एक अज्ञात व्यक्ति आदर्श नगर रेलवे स्टेशन किलोमीटर नंबर 5/7 और 8 के मध्य में कटा हुआ पड़ा है। जीआरपी पुलिस मौके पर पहुंची। आरपीएफ के भी कुछ जवान थे। प्रथम दृष्टया मृतक 40 साल की उम्र का था, जिसके मेन लाइन के बीच में उसकी गर्दन का हिस्सा था और पीछे वाला हिस्सा मेन लाइन से बाहर की साइड में पड़ा हुआ था। और प्रथम दृष्टया ट्रेन से ही कटना जाहिर हुआ है। बॉडी मोर्चरी में रखवाई हुई है। और सर, कुछ सुसाइड नोट या कोई पहचान हुई है? सुसाइड नोट उसके पास में किसी प्रकार का आइडेंटिफाई जिनका ऐसा कुछ नहीं मिला अभी तक। मृतक अधेड़ उम्र का है, 40 साल का। वारिसान की तलाश जारी है और जैसी सूरत होगी, अगर शनाख्त हो जाएगी तो इसके परिजन को सूचना देकर के जैसी सूरत होगी कार्रवाई अमल में लाएगी। आपका परिचय? हेड कांस्टेबल जालारा।